हमारे पास एक्स्ट्रा 100 BS6 बाइक आया है जिसमें वायरिंग का प्रॉब्लम है। बाइक स्टार्ट हो रहा है लेकिन एक्सीटर देने से बंद हो जा रहा है। इसका सामान अभी नहीं आया है, आने के बाद सामान हम लगाएंगे। जैसे ही देख सकते हैं पूरी इसको खोल दिए हैं अभी हर पार्ट्स को। तो सामान आएगा ना इसमें हम लगाएंगे। ये इसी प्रॉब्लम को हम सॉल्व करेंगे। वीडियो पसंद आया तो लाइक और सब्सक्राइब जरूर से कर लीजिएगा।